जय हिंद, जय भारत। हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आशा करती हूँ आप लोग अच्छे हैं। तो आज सेफ वर्ल्ड एनिमल का 4th डे है। चलिए हम पेड़ लगाते हैं। ये आम का पेड़ अलक्सर के लिए, ये जामुन का पेड़ अलक्सर के PW के लिए। अलक्सर ने जो पीस के लिए पूरी दुनिया से लड़े, ये जामुन का पेड़ उस लिए। ये पेड़ KGS और PW के स्टूडेंट के लिए।